सीबीएसई एफिलेटेड केएलएम इंटरनेशनल स्कूल पठानकोट 1ली से 12वीं तक का दाखिला शुरू। जम्मू कश्मीर स्टूडेंट्स के लिए स्पेशल पैकेज का सुनहरी मौका। 9216504779 केएलएम इंटरनेशनल स्कूल पठानकोट। पुंछ में मंडी में वाइल्ड बर्ड का एक डेड क्रो का सैंपल जो है उसमें एवियन इन्फ्लुएंजा जो है वो कंफर्म हुआ है भोपाल में लैब द्वारा। और इसके बाद हमारे जो सर्विलेंस हमारे मंडी एरिया में स्टार्ट हो गया और मंडी के जिस जगह पे बेसिकली डेड बर्ड मिला था उसके 1 किलोमीटर के एरिया में हमारा कोई भी पोल्ट्री यूनिट नहीं है, लेकिन सेल पॉइंट और जो बैकयार्ड पोल्ट्री लोग घरों में पालते हैं उनके भी सैंपल अब लिए जाएंगे। अभी तक कोई भी हमारा डोमेस्टिक फाउल या फिर डोमेस्टिक पोल्ट्री बर्ड में अभी तक कोई भी एवियन इन्फ्लुएंजा का स्ट्रेन नहीं मिला है, लेकिन वाइल्ड बर्ड में क्रो में जैसे मैंने आपको बताया उसमें मिला है। तो उस एहतियातन जो है वो सर्विलेंस एनिमल हस्बेंड्री टीम ने स्टार्ट कर दिया है। तो सर कौन सा एरिया मंडी का? ये मंडी टाउन में बेसिकली ये मंडी से जब हम पलेरा जाते हैं तो उस एरिया में ये जो है डेड क्रोज कुछ मिले थे जिनके सैंपल लेकर उनको टेस्टिंग के लिए भोपाल भेजा गया था। तो लोगों से क्या कहेंगे सर? लोगों से मेरी यही अपील है कि वो एक तो जो है अभी कोई अननेसेसरी पैनिक में ना आए। हमारे जितने भी पोल्ट्री बर्ड बाहर से आ रहे हैं पंजाब से या फिर दूसरे स्टेट से थ्रू लखनपुर, वहाँ पर भी उनका सैंपल लिया जा रहा है। इसी तरीके से हमारे जो पुंछ में हमारे जो पोल्ट्री यूनिट है उनका भी रेगुलर सैंपलिंग की जा रही है। और अभी तक किसी भी हमारे डोमेस्टिक वर्ड में या फिर डोमेस्टिक जो बाहर से हमारा जो पोल्ट्री जो हम कंज्यूम करते हैं उसमें अभी तक कोई भी इस टाइप का डिस्ट्रिक्ट पुंछ में कंफर्म नहीं हुआ है। उधमपुर में एक केस कंफर्म हुआ है जिसमें डोमेस्टिक फाउल में एवियन इन्फ्लुएंजा मिला है, लेकिन हमारे पुंछ में अभी तक इस टाइप का कोई केस नहीं मिला है। लेकिन एहतियातन तौर पर जितने भी सेल पॉइंट है वहाँ पे सैंपल मंडी एरिया में लिए जा रहे हैं। और मेरी जितने भी जो हमारे सेलर्स हैं उनसे गुजारिश है कि इसमें वो एनिमल हस्बेंड्री की टीम है उनके साथ कोऑपरेट करें। इसी तरीके से आम लोग जो कि अपने घरों में डोमेस्टिक पोल्ट्री पालते हैं मंडी एरिया में उनके भी कुछ रैंडम सैंपल लिए जाएंगे, तो उनसे भी मेरी गुजारिश है कि वो एनिमल हस्बेंड्री टीम के साथ कोऑपरेट करें। थैंक यू। KLM International School, Defence Road, Mamoon, Pathankot, situated at the foothills of Shivalik, built in 15 acres of lush green area. The school is a pionear of quality education and academic excellence. Hi, I'm Mandi of 11th standard. And I Shantanu of class 9. And we are both going to take you on a tour of KLM International School. The school has fully functional smart classes, music room and art gallery. We also have well-equipped laboratories like computer lab, physics lab, chemistry lab, bio lab, language lab and a well-stocked library. Fully air-conditioned and well-furnished dorms are available separately for boys and girls. Hi, I'm Shruti and I'm Nishan. We are here to take you on a tour of our junior wing DPS. I'm Sanjin Lotus and I'm from Ladakh. Hi, I am Steffi and I'm from Germany. The school also offers you mess and door-to-door transport facilities. KLM International School follows the deep root of education, where we are providing the best facilities to our students. Cognitive behavior is the utmost demand of today's society, where we are focusing only to train our students according to the guidelines of the cognitive and other manners. In KLM International Pathankot School, we are focusing specially on slow learners. Thank you.